क्या आपने कभी नोटिस किया है अगर कोई सामने वाला जम्हाई लेता है तो हमें जम्हाई क्यों आती है? लेकिन आखिर ऐसा क्यों होता है? वैज्ञानिक के अनुसार जम्हाई लेने का एक कारण है दिमाग को ठंडा करना। जब हम थक चुके होते हैं या नींद आती है तब दिमाग का टेम्परेचर थोड़ा बढ़ जाता है। जम्हाई लेने से हम गहरी सांस लेते हैं जिससे शरीर में ज्यादा ऑक्सीजन जाता है और यही ऑक्सीजन दिमाग को ठंडा और एक्टिव बनाने में मदद करता है। इसलिए अगर कोई आपके सामने जम्हाई लेता है तो शायद कुछ ही सेकंड बाद आपको भी जम्हाई आ जाता है। क्या आपने कभी नोटिस किया ये बात? कमेंट में जरूर बताना और ऐसे डीप फैक्ट्स के लिए अभी सब्सक्राइब कर लो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।